कौन आपणक घरे फ्रिज अच्छी कि जदि हाँ ताहले यह खबर आपणक पई बेस उपयोगी। फ्रिज एबे प्रत्येक घरर अत्यावश्यक जिनिस मध्यरु गोटिए। खरा दिने ठंडा पानी पीबा पई हेउ किंबा खाद्य को नष्ट हेबारु बंचाइबा पई हेउ फ्रिज एथिपाई बहुत जरूरी। किंतु आपण कौन जानते जे घरे रखा जाइतिबा फ्रिज मध्य फाटी जाई पारे। आज्ञा हाँ शुणिबाकू अजब लागुथिले भी सत अनेक समय यह घटिछि मध्य। तेबे फ्रिज फाटिबार कारण कौन आसंतु जानिबा। फ्रिज फाटिबार प्रथम कारण हेउछि कंप्रेसर अत्यधिक गरम। फ्रिज रे थिबा कंप्रेसर एक अत्यंत गुरुत्वपूर्ण अंश। जदि यह अत्यधिक गरम हुए किंबा बिना कोनोसी गैस रे सबुबेल पई चली थाए तेबे यह अत्यधिक गरम हेबा जोगु फाटी जाई थाए। सेमिति द्वितीय रिजन टी हैला रेफ्रिजरेटर गैस रे लीकेज। फ्रिज रे ठंडा करिबा पई एक स्वतंत्र गैस व्यवहार करा जाए। जदि गैस कोनोसी स्थान रो लीक हुए एवं पाखरे निया किंबा स्पार्क थाए तेबे फाटी जिबार संभावना रहिछि। देन तृतीय कारणटी हैला वैद्युतिक तार रे त्रुटि। पुराणा बा खराब प्लग किंबा तार मध्य फ्रिज रे निया सृष्टि करि पारे। सेथि प्रति ध्यान देबा आवश्यक। सेहि भଳି चतुर्थ कारणटी हैला भूल रक्षणाबेक्षण। जदि फ्रिज को कांथ पाखरे अत्यधिक रखा जाए किंबा एथिरे बहुत जिनिस भर्ती करा जाए तेबे एहार भितरे वायु प्रवाह बंद होई पारे जहाँ मेसिन उपरे चाप वृद्धि करे एवं फ्रिज फाटी जाई पारे। तेबे भारत समेत विश्वर अनेक स्थान रे फ्रिज विस्फोरण घटना रिपोर्ट होईछि। किछि क्षेत्र रे लोक माने गुरुतर आहत होइछन्ति एवं घरे निया मध्य लागिछि। तेबे यार प्रतिकार कौन आसंतु जानिबा। सर्वदा आईएसआई चिन्हित फ्रिज किणी सठिक वोल्टेज स्टेबिलाइजर व्यवहार करिबा उचित। समय समय यार सर्विसिंग कराइबा मध्य आवश्यक होइथाए। फ्रिज को कांथ पाखरे लगेई न रखी कांथ ठारू टिकिए दूरे रखिबा आवश्यक। जदि आपण लीक किंबा पोड़ा गंध अनुभव करुछन्ति तेबे तुरंत प्लग को काढ़ी दियंतु एवं इलेक्ट्रिशियन को डाकी न सजाड़ी सीधा सड़क कंपनी रु ही सेवा नियंतु। तो फ्रेंड्स यू थिला आपनको पई किछि अपडेट। जदि आपनको अपडेट भल लागिस तले आपण वीडियो को लाइक कर दियंतु आपनको सांगन को भितर शेयर करी जणांतु। आ जदि आपण हम चैनल नुवा चैनल को सब्सक्राइब करी बेल आइकन दबाई ऑल नोटिफिकेशन कर दियंतु ताकि जेते वीडियो अपलोड करिवे आपण देखि परिबे। थैंक यू फॉर वाचिंग।